अब मैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो मैदे के मरीज़ को मोहतात तरीके से इस्तेमाल करनी है, यानी उनके बारे में जितना मुमकिन हो परहेज़ करें, क्योंकि ये अशिया मैदे में तेज़ाबियत ज़्यादा करती हैं। उनमें एक तो माल्टा, लीमू और टमाटर का इस्तेमाल है, आलू का चिप्स, कच्चा प्याज, तली हुई मछली या मुर्गी, चिकनाई वाला यानी मलाई वाला दूध है, पराठा है, समोसे हैं, पैटीज़ हैं, इसी तरह से कॉफ़ी, चाय का ज़्यादा इस्तेमाल और ये जो कोला ड्रिंक्स हैं इनका ज़्यादा इस्तेमाल, इसी तरह बिस्किट, मिठाइयाँ और ये जो चॉकलेट्स वगैरह हैं ये भी तेज़ाबियत ज़्यादा करती हैं।